हेलो फ्रेंड्स, ये प्रोडक्ट मेरा मीशो से आया है सैंडल। तो ये 5 नंबर की सैंडल मैंने मंगवाई है मीशो से, जो कि मैं अपनी मम्मी के लिए मंगवाई है। तो ये बहुत ही अच्छी सैंडल है, बहुत ही कंफर्टेबल है। तो आप भी इसे परचेज़ कर सकते हैं मीशो से। तो इस सैंडल का जो प्राइस है वो 346 रुपीज़ है। तो मुझे तो ये सैंडल बहुत ही प्यारी लगी। तो प्लीज़ आप भी मेरी